भी सोते वक्त नींद में खर्राटे तो नहीं लेते, या आपके कोई परिचित नींद में खर्राटे लेते हों सोते वक्त, तब यह खतरे की घंटी है, संभल जाइए और इसका जो भी इलाज हो वो करने की कोशिश कीजिए। सबसे पहले तो थोड़ा गर्दन ऊपर रखकर, मतलब तकिया एक की बजाय दो सर के नीचे रखेंगे, तब हमें सांस लेने में आसानी रहेगी और खर्राटे नहीं आएंगे। लेकिन यह एक आपातकालीन हल है, परमानेंट हल नहीं। तब परमानेंट हल के लिए क्या करें? परमानेंट हल के लिए ज़रूरी है कि हम अपने श्वसन तंत्र को ठीक रखें। नाक और से जो सांस लेने का काम है नाक से ही लिया जाए, मुंह से ना लें। इसके लिए क्या ज़रूरी है? इसके लिए ज़रूरी ये है कि अगर आपको नाक में दिक्कत है तो वो समस्या सांस आप कोशिश करें नाक से ही लेने की। इसके लिए आप व्यायाम अनुलोम विलोम कर सकते हैं और नाक में सरसों का थोड़ा सा तेल नहाते वक्त लगा कर रखिए, ठंडी में लगाइए, उससे भी आपको फ़ायदा होगा। और अगर आपको इससे भी आराम नहीं मिल रहा है तो डॉक्टर या हकीम को ज़रूर दिखाएं ताकि यह समस्या ना रहे, क्योंकि जिन लोगों को सोते वक्त तेज़ खर्राटे आते हैं तो उन्हें दिल का दौरा पड़ने की संभावना ज़्यादा रहती है। हाल ही में हुए एक शोध के अनुसार 20 से 50 वर्ष के लोगों पर किया गया तो पता चला कि अगर खर्राटे आते हैं सोते वक्त और तेज़ आवाज़ होती है तब वह हृदयघात की एक संभावना को बढ़ा देते हैं। तब सावधान रहें और अपना सेहत का ध्यान रखें, क्योंकि जान है तो जहान है ना। मैं सुनीता राजेश्वर, अध्यक्ष पद में। जय हिंद, जय भारत।